बंधुगण थंडा काश एवं कफ भली समस्या प्रायतः समस्त को होता है। साधारणतः ऋतु परिवर्तन होगा कारण किंबा भूल जीवनशैली कारण आपण को थंडा काश एवं कफ भली समस्या भोगिबा को पड़ी था। यह आम भाइराल इन्फेक्शन भाइराल फीवर किंतु आज समय अनेक लोक को यह साधारण थंडा काश एवं कफ भली समस्या जदि होउछि से भाबि नेछन जे यह कोरोनार लक्षण बा आमको कोरोना बोध होईगला सेथिपाई सेमाने व्यस्त विब्रत होई पड़ुछंती। बंधुगण ध्यान रखंतु समस्त प्रकार थंडा काश एवं कफ भली समस्या कोरोनार लक्षण होई न थाए। आपण भाबंतु जेबे ई महामारी आसी नथिला ता पूर्वरी हमकु थंडा एवं काश एवं कफ भली समस्या भोगिबा को पड़ुतला। तेबे समस्त थंडा काश एवं कफ भली समस्या को आमे कोरोना नाम काहेकि देबा एवं निजको विब्रत काहेकि करेबा। बंधुगण जदि आपको साधारण थंडा काश एवं कफ भली समस्या होई अछि तेबे किछि प्राकृतिक घरोई उपचार द्वारा आपण ताहाकु दूर करि परिबे। सेथिपाई आपण जमार भी चिंता करंतु नाही। आज मु आपनको पई एमिति एक घरोई उपचार नै आसीछि जहार सेवन द्वारा आपण थंडा काश एवं कफ भली समस्या को सब दिन पई दूर करि परिबे। केवल 2 दिन एहार सेवन करि देखंतु। एही काढार केवल 2 दिन सेवन करि देखंतु आपनको फरक देखा जिबाकु लागिबो। एहा बहुत अधिक चमत्कारी घरोई उपचार अटे। बहु पुरातन कालरु हम पूर्व पुरुष माने थंडा काश एवं कफ भली समस्या दूर करिया पई एही काढार सेवन करि आसुचंती। एवं एही काढा को बनिया पई जे समस्त सामग्रीर आवश्यकता पड़िबो ताहा हम रोसे घरु बहुत सहजरे मिल जाय। तेबे समय विलंब न करी आसंतु जानिबा आपन थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिया पई आपन एही काढा को केमिति बनेबे एवं एहार सेवन केमिति करिवे। किंतु ता पूर्व म आपन मानु कहरे कि जदि आपन माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब कर नांती तेबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक कर हम चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु एवं पाखता नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाती क्लिक करंतु। एहा द्वारा हम जे नूतन वीडियो अपलोड करू ता नोटिफिकेशन आपन माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रे बहु किछि सिखणिया जिंस आपन माने सिखिबा को पाइबे। बंधुगण थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिया पई आपण एक पेन प्रथमे गैस रे बसांतु एवं सेथिरे 2 ग्लास पानी ढाळंतु। 2 ग्लास पानी ढाळी सारला परे आपण गैस ऑन कर दियंतु। एबे बंधुगण आपण को एथि पई प्रथम सामग्री रो आवश्यकता पड़िबो ताहाटे जीरा। जीरा बंधुगण आपण को रोसई घरो आपण को बहुत सहज रे मिल जाय। जीरा आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिया पई एक प्राकृतिक घरोई उपचार अटे। जीरार प्रयोग अनेक प्रकार रोग को आम शरीर दूर करिथाय। आपण माने जानिथिबे जे डाइजेशन को ठीक रखिया पई आमे जीरार प्रयोग करिथांती किंतु एहा थंडा काश एवं कफ भली समस्या को मध्ये दूर करिथाय। आजिर एही घरोई उपचार को बनिया पई आपण 1 चामच जीरार प्रयोग करंतु। आपण 1 चामच जीरा एही 2 ग्लास पानी रे मिसांतु। एबे बंधुगण आपन को द्वितीय सामग्री एथिपाई आवश्यक ताहा अटे अदा। अदा तो आम शरीर पई केते अधिक लाभदायक एता आपण समस्त जानिथिबे। बंधुगण अदा आपणकर कफ काश एवं थंडा भली समस्या को दूर करिया पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। 2 इंच लंबर एमिति गोटे छोट अदा नियंतु। अदा को आपण स्लाइस करी एही पानी रे पकांतु। अदा को एही परि भाबे आपण स्लाइस करी एही पानी रे पकांतु। अदा रे बंधुगण अनेक प्रकार पोषक तत्व मिलिथाय एवं यह एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज रे भरपूर होता है जहाँ आपणकर भाइराल इन्फेक्शन भली समस्या को दूर करिया पई बहुत अधिक चमत्कारी अटे। अदार प्रयोग थंडा काश भली समस्या को दूर करिया पई बहु पुरातन कालरू होई आसुछि। यह आपणकर थंडा एवं काश को दूर करबा सहित आपणक छाती रे जमा होइतिबा कफ को मध्य बाहर को काढी थाए। सेथिपाई आपण एही उपचार रे अदार प्रयोग निहाती करंतु। देखंतु मु एक 2 इंच लंबर अदा को स्लाइस करी एही पानी रे पकेई देली। एबे बंधुगण तृतीय सामग्री आपन को एथिपाई आवश्यक ताहाटे तुलसी पत्र। तुलसी पत्र तो प्रत्येक ओडिया का घरे प्रायतः मिल जाए। बंधुगण तुलसी पत्र प्राकृतिक गुण रे भरपूर अटे एहा आपण जानि छंती। एहा थंडा एवं काश भली समस्या को मध्ये दूर करिथाय। ता सह एहा आपनक छाती रे जमा होइतिबा कफ को मध्ये दूर करिथाय। तुलसी पत्र रे एमिति अनेक प्रकार पोषक तत्व एवं विटामिन्स भरी रहिछि जहाँ आपनक शरीर रो अनेक प्रकार रोग को दूर करिथाय। आजिर एही घरोई उपचार पई आपण तुलसी पत्र रो प्रयोग निहाती करंतु। बंधुगण केते जनक घरे तुलसी पत्र अछि से माने निहाती मते कमेंट करी जणांतु कारण आजिर समय रे तुलसी पत्र समस्तक घरे रहिबा निहाती आवश्यक। तेबे आजिर एही घरोई उपचार पई आपण 15 टी तुलसी पत्र रो प्रयोग करंतु। तुलसी पत्र रे एंटीबैक्टीरियल एवं एंटीफंगल प्रॉपर्टीज मिलता है जहाँ आपणकर थंडा काश कफ भली समस्या को दूर करने सहित आपणक शरीर अनेक प्रकार रोग को दूर करिथाय। आजिर एही घरोई उपचार रे तुलसी पत्र रो प्रयोग निहाती करंतु। तुलसी पत्र आम स्वास्थ्य पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाय।
बंधुगण आपण 2 ग्लास पानी नेथिले एवं एही 2 ग्लास पानी रे आपण एही तीनोटी सामग्री को पकाई भल भाव फुटांतु। एहाकु सेते पर्यंत फुटांतु जेते पर्यंत आपण 2 ग्लास पानी नेथिले एवं 2 ग्लास पानी मरी मरी जेते पर्यंत 1 ग्लास न होई जिवो सेते पर्यंत आपण एहाकु फुटांतु एवं एहार एक काढ़ा प्रस्तुत करंतु। बंधुगण एही काढ़ा आपनक शरीर रे ठंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा सहित आपनक इम्यूनिटी को मध्ये स्ट्रांग करिथाय। आजिर समय रे समस्तक इम्यूनिटी ठीक रहिबा निहाती आवश्यक। इम्यूनिटी जदि आपनकर ठीक रहिबो तेबे आपण अनेक प्रकार संक्रमण रो बंची कि रहिबे। बंधुगण भाइरल संक्रमण प्रायतः समस्त को होइता है, प्रत्येक वर्ष होइता है एवं यह बहु पुरातन काल रो होई आसुची। सेथिपाई हमकु ठंडा ज्वर एवं काश भली समस्या होइता है। सामान्य ऋतु परिवर्तन हेबा द्वारा मध्ये आपनकु ठंडा एवं ज्वर भली समस्या भोगिबाकु पड़िता है। किंतु एबेरे एही कोरोना महामारी समय रे जदि आपनकु अल्प काश होउची किबा अल्प छिंक हे जाउची किबा आपनको नाकरो अल्प पानी गडिबाकु लागुची तेबे आपण डरी जाउछंती काले मते कोरोना हे जाइन तो। सेथिपाई बंधुगण आपण आदौ व्यस्त होते नाही, कारण समस्त प्रकार भाइरल इन्फेक्शन कोरोना रे कारण होई न थाए। भावंतु कोरोना आसीबा पूर्व मध्ये आपनको ठंडा काश एवं कफ भली समस्या भोगिबाकु पड़ुथला, तेबे समस्त ठंडा को आमे केमिति कोरोना रूप दबा। निहाती महामारी की डरंतु, किंतु एमिति भी डरंतु नाही जे साधारण ठंडा काश को आपण कोरोना रो रूप देई भाबी भाबी निज शरीर को वीक करिवे। बंधुगण आजिर एही घरोई उपचार जहाँ मु आपनको बनै देखौची एही काढ़ा जदि आपण प्रयोग करिवे, जदि आपनको नॉर्मल जहाँ ऋतु परिवर्तन कारणरो किंबा साधारण भाइरल इन्फेक्शन कारणरो आपनको जेमिति ठंडा ज्वर हुए ताहा जदि होई थाए तेबे केवल 2 दिन एहार सेवन करिबा द्वारा आपनकर सेही समस्या सब दिन पय दूर होई जिवो। एहा आपनको लंग्स को पूरा डिटॉक्स कर देबो। आपनको लंग्स रे जे कफ बसी जाइथिबो ताहा को एहा काढी आपनको लंग्स को क्लीन करि देबो एवं आपनको थ्रोट इन्फेक्शन भली समस्या को मध्ये एहा दूर करिवो एवं आपनको जो नाकरू पानी गडुची एवं अत्यधिक काश हेउची ताहाको मध्ये एहा दूर करिवो। एहा बहु चमत्कारी प्राकृतिक घरोई उपचार अटे एवं बहु पुरातन कालरू आम पूर्वपुरुष माने एहार सेवन ठंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिया पई करि आसु। एबे देखंतु बंधुगण 5 रु 7 मिनिट एहाको भल भाबरे फुटेला परे पानी फुटी फुटी 1 ग्लास रहि जायछि। एही समस्त सामग्री रो पोषक तत्व एही पानी को आसी सारिछि। एबे बंधुगण आपण गैस बंद करि दियंतु। एबे आपण एहाको एक ग्लास को छाणी नियंतु। एबे आमे एथिरे आ गोटे शेष सामग्री मिसेबा ताहा अटे महू। महू मध्ये आपणकर ठंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिया पई बहुत अधिक लाभदायक अटे। ता छडा महू को जदि आपण एही काढ़ा मिसे सेवन करिवे एही काढ़ा सुस्वादु होई जाय थाए। सेथि पई आपण एही काढ़ा रे 1 चमच महू मिसे एहार सेवन करंतु। एबे आपणकर एही काढ़ा प्रस्तुत। एबे जानि नियंतु आपण एही काढ़ार सेवन केमिति करिवे। बंधुगण आपण एहाकू दिन रे 2 थर सेवन करंतु। आपण चाहिले एहाकू दिन रे 3 थर मध्ये सेवन करि परिबे। जदि आपनको भाइरल ठंडा काश बा ज्वर भली समस्या होई अछि किबा ऋतु परिवर्तन कारणरू साधारण ठंडा काश भली समस्या जदि आपण भोगो छथि तेबे एहार सेवन केवल 2 दिन करिकि देखंतु। देखिबे आपणकर ठंडा काश एवं कफ भली समस्या सब दिन पय दूर होई जिवो एवं आपणक छाती रे बा आपणक लंग्स रे जे कफ जमा होई रहितला ताहा क्लीन होई जिवो। आपणक लंग्स डिटॉक्स होई जिवो, आपणक लंग्स रो कफ पूरा क्लीन होई जिवो एवं आपणको बहुत बेटर फील हेबो। एहाकू निहाती ट्राई करंतु। जदि आपण ठंडा काश एवं कफ भली समस्या भोगु अछंती तेबे किछि भी एणी तुण न भाबी आपण एही आयुर्वेद काढ़ा निज घरे बनै एहा सेवन करंतु। देखिबे आपणको ठंडा काश एवं कफ भली समस्या बहुत शीघ्र आराम मिलिबो। केवल 2 दिन रे आपणको फरक देखा जिबाकू लागिबो। अति जोरे 3 दिन आपण एहार सेवन करंतु एवं जेते संभव आजिर एही प्राकृतिक घरोई उपचार को निज फ्रेंड एवं प्रियजन मानक सह शेयर करंतु, कारण आजिर समय रे समस्तको प्राकृतिक घरोई उपचार रो निहाती आवश्यक। जदि आजिर एही वीडियोटी आपनको टिके भल लागै तेबे गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार वीडियो देखा पय हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पय एतिकी पुणी देखा एक नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।